अंतरिक्ष के बारे में प्रत्येक तथ्य आश्चर्यजनक होता है और उनमें से एक तथ्य यह भी है कि अंतरिक्ष यात्री डकार नहीं ले सकते क्योंकि पेट में लिक्विड से गैस को दूर करने के लिए वहां पर गुरुत्वाकर्षण नहीं होता है। हमारे मुंह में जो घंटी की तरह लटका रहता है उसी की वजह से हमें खर्राटे आते हैं और खर्राटे लेने का काम यही करता है। इसे यूवी कहते हैं।